देश के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश का दौर जारी है। भारतीय मौसम विभाग (IMD) का कहना है कि आज दोपहर 1 बजे तक मुंबई, कल्याण, ठाणे और नवी मुंबई में बहुत तेज बारिश होने की संभावना है। बता दें कि मौसम विभाग ने मंगलवार को राज्य के 7 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया था। समाचार एजेंसी के मुताबिक महाराष्ट्र में औरंगाबाद जिले की वसमत तहसील में भारी बारिश के कारण 14,000 हेक्टेयर से अधिक भूमि पर फसल प्रभावित हुई है। भारी बारिश के कारण आई बाढ़ में 160 से अधिक जानवर डूब गए। क्षेत्र के प्राथमिक सर्वेक्षण के आधार पर हिंगोली कलेक्टर को रिपोर्ट भेज दी गई है। एक अधिकारी ने बताया कि 9 जुलाई की आधी रात को हिंगोली जिले के कुरुंडा, गिरगांव, अंबा और बाबुलगांव सर्कल में भारी बारिश हुई, जिससे आसन नदी में बाढ़ आ गई। प्रारंभिक रिपोर्ट में कहा गया है कि 14,908 हेक्टेयर भूमि पर पानी ने फसलों को प्रभावित किया है। अचानक आई बाढ़ के कारण 162 जानवर पानी में डूब गए। आसन नदी के किनारे स्थित कुल 163 घरों को नुकसान पहुंचा है। 1,196 घरों में पानी घुस गया, जिससे घरेलू सामान को नुकसान पहुंचा है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान ने भारी बारिश की संभावना को देखते हुए 14 जुलाई तक महाराष्ट्र में रेड अलर्ट जारी किया है। मुंबई में अगले 3 दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। राज्य में NDRF की 13 टीमें और राज्य आपदा नियंत्रण की 2 टीमें अलग अलग हिस्सों में काम कर रही हैं।